ओके पापा, लेट्स प्ले अ गेम। मैं पापा, आप बेटा। आपको याद है ना जब मैं 5th स्टैंडर्ड में था, मेरे फ्रेंड की बर्थडे पार्टी थी एंड यू नो ना मुझे बर्थडे पार्टी कितनी पसंद है। मेरे सारे दोस्त गए थे लेकिन मैं नहीं गया था क्योंकि उस दिन आपका बर्थडे था। तो उस सीन को रिप्ले करते हैं। आपको कुछ नहीं करना है, आपको सिर्फ पापा पापा करना है और मैं आपकी एक्टिंग करूँगा। शिद्दत से करना पापा, मेरा एक ही मौका है। एक्शन पापा। अरे पापा कुछ बोलते क्यों नहीं, गूंगे हो क्या? अरे ये तो मैं भूल ही गया था। More and more, more and more, more and more.